perform in the examination. I have 2 days, so I will make it full use. I'm going to study for the day. Hi everyone, welcome or welcome back to my YouTube channel. I hope you guys are doing fine. Today is 5th July and I decided to finally make a study vlog. Today is going to be all day study vlog in my room. Right now it's going to be 9:30 and I wake up at 8:40 or उसके बीच में, एंड द वेदर इज सो गुड टू स्टडी, लाइक इट्स सो चिल. सो आई मेड माई सेल्फ लेमन वाटर and I decided to study. I am on my table right now. I open my laptop. You may be thinking what I'm studying today. I'm studying for CTET examination, as my exam is going to happen in 7th. Admit I think aaj jayega. You guys know that I was busy with my B.Ed ka course. The last video, as you guys know, that 3 tarikh ko hi hum logo ka sab kuch khatam ho chuka hai B.Ed ka, like the viva practical as lesson plan and everything. I think 4, 5, 6 teen din hi mujhe mila hai, so I don't know how I will perform in the examination. I don't know about anything right now. I can only study for these 2 days. I have मैंने टू डू लिस्ट भी बना लिया है कल रात को ही. सो आई विल बी स्टार्टिंग विद CDP. आई विल डू द इंग्लिश एंड SMS लैंग्वेज का पेपर एंड उसके साथ सोशल स्टडीज का पेपर एज वेल. मैं टाइम लैप्स करके आप लोगों को सब कुछ दिखाती रहूँगी इन दिस वीडियो, सब कुछ दिखाती रहूँगी एंड कितना प्रोग्रेस हुआ है, कितना कुछ हुआ है, आई विल लेट यू गाइस नो. आई डोंट नो कि ये 2 दिन पढ़ के मेरा क्या बेनिफिट्स होगा, बट आई विल डेफिनेटली गोइंग टू लर्न समथिंग. सो मुझे लर्न ही करना है. एज यू गैस नो कि CTET होता रहता है, सो मैं CTET बाद में भी अप्लाई कर सकती हूँ, बट देन आई हैव 2 डेज, सो आई विल मेक इट फुल यूज. सो अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं एंड बाद में क्या क्या होगा आई विल लेट यू गैस नो. द वेदर आई एम गोइंग टू शो यू, इट्स सो चिल. यू कैन सी द वेदर इज सो गुड, लाइक लुक एट द वेदर एंड माई लैपटॉप एंड एवरीथिंग. My lemon water and my plants. Look at my plants, these are so pretty. This bougainvillea plant is growing so fast. And yeah, that's it. So let's get study now. Welcome back. So right now it is 4:30 PM and I'm getting ready because मेरा एक shoot था जो मुझे ख़त्म करना था and एक shoot edit करना है. मैंने एक nap लिया at around like 2:30 to 4, so वो nap बहुत अच्छा था. उसके बाद freshen up होके I am doing this shoot and उसको edit भी करना है and मुझे grocery shopping कर ले जाना है क्योंकि मेरे पास चावल नहीं है and थोड़ा सा सब्जी वगैरह fruits वगैरह भी खरीदना है, जो कि मैं जाऊँगी अभी. I'm getting ready and थोड़ा सा आप लोगों को दिखा दिया, उसके बाद मैं पढ़ने वाली हूँ. सो या दैट्स द बेसिक थिंग. आई विल लेट यू गाइस नो व्हाट आई विल डू. सो वो सारा काम निपटा के एडिट वगैरह करके आई विल बी गोइंग टू द मार्केट. सो कीप ऑन वॉचिंग द वीडियो. Go to the market and let's go. And it's going to be 6:30, so jaldi jaldi jaate hain kyunki I have to make dinner early as well. A galaxy of ghosts, a fish and a ghost.
टू गो टू दैट पॉइंट, लाइक जो पहाड़ है उसको भी उसके पास में रखा है, तो बहुत क्लाइंबिंग करना पड़ेगा अभी इसके साथ। Guys, I'm back and I freshen up and I'm going to show you what I got. So बहुत सारा shopping कर लिया मैंने and all the things are healthy. So let's see what I got. This is what I got. I got banana, mango, plum, Horlicks and this mushroom. Mushroom मैं बहुत दिन बाद खा रही हूँ and this hand wash and उसके बाद this brush, this vegetable, chana and rajma. Alongside I got chawal and aloo as well. Hi everyone, welcome back. This is another day. Today is Saturday and right now it's going to be 11. So I wake up at around like 8:30 or 9. Uske baad I freshen up quickly and now I'm going to make my breakfast. And yesterday I couldn't film because I was so tired and man bhi nahi gaya film karne ko. And then I decided not to study. Like I studied for 1 hour and then I could not study more than that. Tomorrow I have my exam at 9:30 a.m. in the morning. So mujhe uske liye padhna hai. So I'm going to study for the day. Like क्या पढ़ूंगी आई डोंट नो बट आई विल लेट यू गाइस नो. आई थिंक आई विल स्टडी द लैंग्वेज पेपर बोथ इंग्लिश एंड एसमेज एंड ऑल्सो सोशल स्टडीज जो मेरा मैथ पेपर है. सो आई एम गोइंग टू स्टडी फॉर द सब्जेक्ट एंड राइट नाउ आई एम गोइंग टू मेक माई सेल्फ ओट्स फॉर ब्रेकफास्ट एंड उसके बाद आई विल टाइम लैप्स इट एंड आई विल लेट यू गाइस नो. आई हैव टू वीडियोज टू अपलोड फॉर इंस्टाग्राम और उसको मैं एडिट करके आई विल स्टडी. सो लेट्स सी क्या होता है. एंड इफ यू आर न्यू टू माय चैनल डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड टर्न ऑन द बेल नोटिफिकेशन सो दैट यू गेट नोटिफाइड व्हेनेवर आई पोस्ट अ न्यू वीडियो ऑन माय यूट्यूब चैनल. सो लेट्स स्टडी, लेट्स गेट स्टार्टिंग. सो आई हैड ओट्स फॉर ब्रेकफास्ट एंड उसके बाद मैंने 1 आवर स्टडी किया एंड देन आई हैड दिस क्रेविंग फॉर फिश. सो मैं गई थी मार्केट टू बाय फिश. सो या वेलकम बैक. सो इट इज़ करेंटली 6 PM एंड मैं अभी सो के उठी हूँ. आई स्टडीड फॉर लाइक 2 आवर्स आई गेस. उसके बाद मैं गई थी कुछ सामान खरीदने लाइक फिश एंड ऑल बिकॉज आई वॉज क्रेविंग फॉर फिश एंड देन उसके बाद आके खाना वगैरह बना के खा के मैं सो गई थी. आई वॉज सपोज टू स्टडी फॉर द होल डे बट देन आई वेक अप राइट नाउ. सो आई थॉट ऑफ स्टडिंग नाउ एंड लेटिंग यू नो. सो मैं फ्रेश भी नहीं हुई उठ के, मैंने सोचा कि आप लोगों को बोल दूँ क्योंकि मैंने कुछ भी वीडियो नहीं किया थ्रू आउट दिस एंटायर डे. सो अभी मैं पढ़ने वाली हूँ. आई विल कैप्चर एवरीथिंग फॉर यू गाइस एंड उसके बाद मुझे एडमिट कार्ड भी निकालना है लाइक प्रिंट आउट. तो अभी मुझे फ्रेश होना है एंड उसके बाद आई विल मीट यू गाइस. आई हैव प्लम एंड 1 कप ऑफ हॉर्लिक्स एंड माई लैपटॉप. नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी फॉर सम टाइम. सो लेट्स गो स्टडी. Hi everyone, I'm in the kitchen and I made my dinner. So I'm going to show you what I made. So yeah, let's see what I made. स्टीर फ्राई ऑफ मशरूम एंड कैरेट एंड उसके साथ अनियन. थोड़ा सा ही मशरूम था. मैं कल लाई थी मशरूम बट देन कल भी मैंने खाया था तो थोड़ा सा ही रह गया था. सो उसको मैंने स्टीर फ्राई कर दिया
एंड इसके साथ आई मेड दिस फिश करी विथ टमेटो एंड पोटेटो एंड राइस भी हो गया है. सो मैं करने वाली हूँ डिनर. सो एज यू गाइस नो दैट आई एम हैविंग डिनर अर्ली दीज डेज. कल थोड़ा सा लेट हो गया था क्योंकि कल मैं शॉपिंग गई थी थोड़ा लेट से. एंड आज का जो डिनर है मैं जल्दी करने वाली हूँ. अभी 9 होने वाला है. बिफोर 9 आई एम गोइंग टू हैव माय डिनर एंड उसके बाद मुझे पढ़ना भी है एंड कल सुबह भी उतना है क्योंकि कल आई हैव माय एग्जाम. एंड या सम ऑफ यू आर आस्किंग मी अबाउट माय डाइट. सो आई डोंट यूजुअली मेंटेन एनी डाइट बट आई ट्राई टू ईट हेल्दी एंड क्लीन फूड. सो वही फंडा है बट डेफिनेटली आई विल ट्राई टू मेक अ सेपरेट वीडियो अबाउट माय ईटिंग हैबिट्स and things like that. So keep on watching the video and if you are new to my channel don't forget to like, share and subscribe to my channel as well. Bye. So this is what my dinner plate looks like and I absolutely love this. उसके बाद थोड़ा सा rest करके मैंने फिर से थोड़ा सा study किया and this is how my study session is going on. Hi guys, I have decided to make myself a cup of green tea because I was feeling so sleepy and abhi baj rahe hai raat ke 12. It's going to be 12 and mujhe sona hai jaldi kyunki mujhe uthna hai jaldi. I don't know but mujhe na mera concepts clear nahi ho raha hai. Like abhi main padhai nahi karna cha rahi hu but then I'm still pressuring myself to do the things. So maine socha ki thoda sa SST का ही देख लेते हैं क्योंकि CD भी पढ़ के मुझे ब्रेन का दिमाग का दही हो चुका है. सो आई एम गोइंग टू स्टडी SST नाउ एंड आई एम गोइंग टू हैव माय ग्रीन टी. सो लेट्स गेट स्टार्टेड एंड आई एम गोइंग टू एंड दिस व्लॉग ओवर हियर. लाइक आई डोंट हैव एनफ एनर्जी टू फिल्म एंड शूट राइट नाउ बिकॉज इट्स ऑलरेडी 12 एंड मैं टाइम लैप्स ही करूँगी वैसे भी. सो आई एम गोइंग टू एंड दिस व्लॉग ओवर हियर. आई हैव माय ग्रीन टी रेडी. सो मैं आज सो मैं और 1 आवर आई विल रीड एंड देन आई विल स्लीप बिकॉज कल को मैं 6 आई ओंट वेक अप एट 6. सो 7 को तो मैं उठ ही जाऊँगी. सो मुझे स्लीप भी लेना है प्रॉपरली एंड या और मेरा जो सेंटर है ना बहुत दूर में है लाइक दिल्ली पब्लिक स्कूल अहोम गाँव नियर ISPT. सो इट विल टेक सो मच ऑफ टाइम वाइल रीचिंग टू दिस प्लेस. आई एम गोइंग टू एंड दिस व्लॉग ओवर हियर. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. इफ यू रियली लाइक इट डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड टर्न ऑन द बेल नोटिफिकेशन एज वेल सो दैट यू गेट नोटिफाइड व्हेनेवर आई पोस्ट अ न्यू वीडियो ऑन माय यूट्यूब चैनल. सो सब्सक्राइब कर देना इट्स फ्री. आई नीड योर सपोर्ट. आई नीड योर ब्लेसिंग्स. आई नीड यू टू बी देयर विथ मी टू सपोर्ट मी इन दिस जर्नी. सो सब्सक्राइब. ओके बाय.